तो फ्रेंड्स, ये है मदान, जो शानदार यूनानी जड़ी बूटियों से ये बना होता है और ये बहुत ही हर्बल जो है काढ़ा है। और ये फ्लू जो होता है, बुखार, खांसी, जुकाम, सिर दर्द और बलगम को जड़ से उखाड़ फेंकता है। तो इसको बॉक्स को जब आप ओपन करेंगे तो उसके अंदर से आपको ये वाली जड़ी बूटियाँ मिलेंगी। तो इसकी मदद से आपको काढ़ा रेडी करना है और इसके अलावा भी आपको बहुत सारी चीज़ें ऐड करनी होती हैं अपने काढ़ा बनाने के लिए, या जस्ट आप इसे भी बना करके अकेला पिएंगे तो भी आपको लाभ मिलेगा। लेकिन मैं जिस तरीके से बनाती हूँ उससे आपको बहुत ही जल्द राहत मिलेगी अपनी इन प्रॉब्लम से। तो मैं इसके अंदर साथ में ही डाल लेती हूँ कुछ तुलसी की जो पत्तियाँ हैं वो, और साथ ही मन्नक्का या फिर किशमिश, इनमें से कोई एक ले लीजिए आप, अशोक का छाल और दालचीनी। और इसके अलावा आप डाल लीजिए छोटी बड़ी इलायची को डाल लेना है आपको, और अदरक। इन सब से आपको इस काढ़े को रेडी करना है। तो काढ़ा किस तरीके से बनाते हैं, चलिए चलते हैं गैस की ओर। फ्रेंड्स, गैस के ऊपर चढ़ा लीजिए एक पैन, जिसके अंदर आप नॉर्मली चाय बनाती है वो पैन ले लीजिए, और उसके अंदर आपको डाल लेना है 2 गिलास के करीब पानी। अब इसके अंदर हम जो है ये जड़ी बूटियां डाल देंगे और साथ ही हम डालेंगे तुलसी लीव्स, और साथ ही हम डालेंगे जो है किशमिश, और हम डालेंगे इसके अंदर अशोक की जो छाल है, और साथ ही दालचीनी और अदरक। आपके पास है तो अदरक भी डाल लीजिए। तो अभी फ़िलहाल मैं इन्हीं को ऐड करके बना रही हूँ। अगर छोटी बड़ी इलायची सब कुछ ऐड कर दीजिए इसमें, और देन हम इसे, फ्रेंड्स, हमने 2 गिलास वाटर लिया है। अब जब हमारा पानी बिल्कुल आधा गिलास रह जाए तो हमें इस काढ़े को उतार लेना है गैस से। फ्रेंड्स, ये सारा काढ़ा जो मैंने डाल दिया है इसके अंदर, और अब हमारा जो ये पानी है जब आधा रह जाएगा तब हम इसे जो है उतार लेंगे। तो जिस तरीके से हमारी चाय कढ़ती है वैसे हम सिम गैस पे ढक करके इसे उबालेंगे। साथ ही इसके अंदर अदरक डाल रही हूँ मैं, और अदरक के अलावा आप इसके अंदर छोटी बड़ी इलायची भी ऐड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये काढ़ा हमारा बन रहा है, और जब हमारा ये 2 गिलास का हाफ गिलास रह जाएगा तो हम इसके अंदर, अगर आप बच्चों को दे रहे हैं तो चीनी ऐड कर दीजिए अपने टेस्ट के मुताबिक। और अगर बच्चों को बलगम वाली खांसी हो रखी है या जो कोई भी इसे पी रहा है तो इसके अंदर हमें जो है दूध को ऐड नहीं करना है। और अगर आपको सूखी खांसी हो रखी है तो आप इसके अंदर दूध को ऐड करके पीजिए। तो इसे आपको डेली, जब तक कि आपको ये प्रॉब्लम्स है, हर सर्दियों में वैसे अगर आप रेगुलर भी इसको पिएंगे, मैं तो बोलती हूँ चाय की जगह इसे ही बनाकर पिएं तो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा सर्दियों में। फ्रेंड्स, ये देखिए काढ़ा बनकर रेडी हो गया है। तो इस तरीके का आपका काढ़ा बनेगा। और अगर आपको जो है बलगम वाली खांसी हो रही है तो आप जो है इसके अंदर दूध को ऐड नहीं करेंगे, सिर्फ ऐसे ही पी लेंगे इसे। और अगर आपको जो है सूखी खांसी है तो आप इसके अंदर दूध ऐड करके पिएंगे।